एक कबूतर एक पेड़ की शाखा पर बैठा है। उसका धूप में चमकता हुआ पंख और खतरे के संकेतों की तलाश में उसकी जिज्ञासु आंखें हैं। एक सांप चुपचाप घास में रेंग रहा है। उसके हरे और भूरे रंग के तराजू धूप में चमक रहे हैं, जैसे वह उस पेड़ के नीचे आता है जहां कबूतर आराम कर रहा है। कबूतर अपनी चोंच से डर और राहत की मिलीजुली भावना के साथ आकाश में उड़ान भरता है। सांप ध्यानपूर्वक देखता है जैसे कबूतर उड़ जाता है। उसका जीभ बाहर निकलना यह दिखाता है कि वह संभावित भोजन को खोकर कितनी निराश है।